बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। झटपट सी सर्दियों से बचने के लिए रेमेडी बहुत ही आसान है। इसको दवाई के तौर पर रोज़ पिएंगे तो आप सर्दी लगने से, गला ख़राब, ज़ुकाम, फ्लू, इससे महफूज रहेंगे। देसी मुर्गी का अगर इस्तेमाल करेंगे बहुत ही अच्छा है, नहीं तो आम मुर्गी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर गर्दनों का इस्तेमाल किया, आपकी मर्ज़ी है। हड्डी वाली जो भी आप यूज़ करेंगे बोटी, वो आसान आपके लिए अच्छी रहेगी। और इसमें दालचीनी, बड़ी इलायची, काली मिर्चें, अदरक का बड़ा पीस, लहसुन चाहे डालें ना डालें, और नमक डाल के इसको बहुत अच्छे से पकाएं, अच्छी सी यखनी निकल आए। इसको आप खुद भी पिएं, बच्चों को भी पिलाएं, सर्दी से महफूज रहें। क्योंकि ये अदरक, दालचीनी, बड़ी इलायची, काली मिर्चें, ये चेस्ट इन्फेक्शन होने से रोकती है और सर्दी से बचाती है।